बैटरी ड्रिल का बैटरी चेंज करेगा। ये रहा फ्लिपकार्ट से आ चुका है बैटरी, आज बदलेगा।
हम लोग का ये फ्लिपकार्ट से आने वाला ये बैटरी 5 ठू लाया था, लेकिन एक ठू बैटरी कुछ काम नहीं करा, पूरा फालतू हो गया। इसलिए हम जो बैटरी ड्रिल से निकाले उसमें से एक चेक करके डालेंगे, ये ग्रीन वाला।